टीरेक्स के गुर्राने का साउंड जो कि हम मूवी में या फिर कोई सा भी वीडियो क्लिप में देखते हैं वो सुनने में कुछ ऐसा लगता है। और बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं कि यही उन लोगों का असली आवाज है, लेकिन ये बिल्कुल भी सच बात नहीं है, क्योंकि साइंटिस्टों ने बायो एक्यूस्टिक रिकंस्ट्रक्शन मेथड की मदद से टीरेक्स के असली आवाज को रिक्रिएट कर लिया है। और आपको जान के हैरानी होगा कि असलियत में और भी ज्यादा डरावना होता है, जैसा कि मूवी में दिखाया जाता है उससे भी बहुत ज्यादा, और जो कि सुनने में कुछ ऐसा लगता है।